दोस्तों, मेरा नाम है रवि। आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का सबसे अच्छा कंप्यूटर रिपेयर सर्विस सेंटर सूरज कंप्यूटर। आज हमारे पास ये एचपी का लैपटॉप आया है जिसमें कि प्रॉब्लम ये था कि ये ऑन नहीं हो रहा है। अभी हमने इसको पूरी तरह से खोल रखा है। इसका मॉडल नंबर है HP एलाइट बुक 8460। इसका जो प्रॉब्लम था ये ऑन नहीं हो रहा था, तो हमने इसका जो मदरबोर्ड है, मदरबोर्ड पूरी तरह से खोल रखा है और मदरबोर्ड को हमने रिपेयर कर लिया है। ये इसका मदरबोर्ड है, मदरबोर्ड रिपेयर कर लिया। अब इसको फिक्स करते हैं और देखते हैं कि ये चलता है या नहीं। तो मैं इसको फिक्स करता हूँ, इसे असेंबल करता हूँ एक एक पार्ट करके। इसका जो मदरबोर्ड है, मैंने मदरबोर्ड इसको फिक्स कर दिया है और इसका जो कनेक्शन होता है कनेक्शन लगा दिया है। अब इसका जो बैक पैनल है, मैं इसका बैक पैनल फिट करूँगा इस पर। अभी मैंने उसका पूरा पैक कर लिया और मैं चार्जर लगा के अभी इसे ऑन करता हूँ। हो चुका है हमारा, मतलब मदरबोर्ड रिपेयरिंग सक्सेसफुली हो चुका है।